Good morning, students. How are you? I hope that you all are safe and well. Respected parents, I request you to sit with your ward. Students, bring your pencil and notebook to note down the important points and to do the exercise. Students, this is your computer class 4 book, IT Vision. Beta, first of all, let us review the previous topic of chapter 1. Previously, we learned about computer hardware, software and input devices. Before proceeding to the next topic, let's solve the exercise given to you in the last video. The first question is MCQ, the multiple choice questions. Here, you have to select the correct answer. A pointing device that has an LED light in its body. The answer is mouse. Which of the following is an input device? It's keyboard. How many types of keyboard are there? 2. Which input device is used by directly placing it on the computer screen? The correct answer is light pen. The next is fill in the blanks. Dash mouse is also known as ball mouse. Mechanical mouse. Dash is used to capture still images and videos. Here we use the webcam. Dash input device is used to type data in computer. The answer is keyboard. Dash is a pointing device. Mouse is a pointing device. The next is make a list of input devices. The input devices are keyboard, mouse, light pen, scanner, barcode reader, webcam, and digital camera. Now, let's proceed towards our today's topic, that is processing device and output devices. Before studying about the processing and input devices, we should know what is processing and what is output. Let's understand it with an example. Do you remember the input for making the tea? Which material we use to make the tea? That is water, sugar, tea leaves and milk. When we put all these ingredients into a pan and put the pan on the flame is called process of making the tea. And in the end, when we get a cup of tea, it is called output. Or let's take another example for it. This is a calculator. We input here 2 plus 2. And when we press this button, we will get the result here 4 after the processing. Okay. From here, we come to know that the work done on input to get the result is known as processing. इनपुट पर जो भी हम वर्क करते हैं रिजल्ट के लिए उसे हम प्रोसेसिंग कहते हैं एंड द रिजल्ट दैट वी गेट आफ्टर प्रोसेसिंग इज कॉल्ड आउटपुट. जब प्रोसेसिंग के बाद हमें रिजल्ट मिलता है उसे हम आउटपुट कहते हैं. ओके, नाउ लेट्स लर्न द प्रोसेसिंग डिवाइस ऑफ कंप्यूटर. A computer has only one processing device, which is CPU or the central processing unit. This is CPU and it is the CPU cabinet. This CPU is fixed inside this CPU cabinet. Beta, you all know it very well that this CPU is also known as the brain of computer. Why it is called the brain of computer? Let's
अंडरस्टैंड इट। आप लोग बेटा अपने ब्रेन के साथ क्या करते हैं? आपके एग्जाम होते हैं, आप अपने क्वेश्चन आंसर्स लर्न करके आते हैं बेटा, तो वो क्वेश्चन आंसर्स आपके कहाँ से पर सेव होते हैं? आपके ब्रेन की मेमोरी में सेव हो जाते हैं वो क्वेश्चन आंसर्स, ठीक है, और फिर आप उनको अपने एग्जाम्स में राइट करते हैं। आफ्टर दैट आपका मैथ्स का भी एग्जाम होता है, आप अपने मैथ्स के एग्जाम में कैलकुलेशंस करते हैं, प्लस करते हैं, माइनस, मल्टीप्लाई, डिवाइड, यू डू ऑल टाइप ऑफ कैलकुलेशंस इन योर मैथमेटिक्स एग्जाम। तो वो भी कैसे करते हैं? विद द हेल्प ऑफ योर ब्रेन। एंड आपका जो ब्रेन है वो आपकी पूरी बॉडी की फंक्शनिंग को भी कंट्रोल करता है, आपके हैंड्स की मूवमेंट, आपके लेग्स की मूवमेंट, कौन कंट्रोल करता है इसको बेटा? इसको भी हमारा ब्रेन कंट्रोल करता है। इन द सेम वे द प्रोसेसिंग डिवाइस ऑफ कंप्यूटर इज ऑल्सो डिवाइडेड इंटू थ्री पार्ट्स। द फर्स्ट इज मेमोरी यूनिट, नेक्स्ट इज कंट्रोल यूनिट एंड द लास्ट इज अरिथमेटिक लॉजिक यूनिट। लेट्स लर्न अबाउट दीज थ्री पार्ट्स ऑफ CPU। मेमोरी यूनिट स्टोर्स डेटा एंड इंस्ट्रक्शंस। हमारे कंप्यूटर में जितने भी डेटा एंड इंस्ट्रक्शंस हम लोग स्टोर करते हैं वो सारी की सारी कहाँ पर स्टोर होती हैं? इन द मेमोरी यूनिट। हम लोग कंप्यूटर में बहुत सारे सॉफ्टवेयर भी सेव करके रखते हैं, गेम्स भी सेव करके रखते हैं, तो वो सारी की सारी कहाँ पर सेव होती हैं? इन द मेमोरी यूनिट। नाउ द नेक्स्ट कंट्रोल यूनिट कंट्रोल्स एंड मैनेजेस द फंक्शनिंग ऑफ कंप्यूटर। जैसे हमारे बॉडी पार्ट्स को हमारा ब्रेन कंट्रोल करता है, ऐसे ही हमारे कंप्यूटर के भी बहुत सारे पार्ट्स हैं, इनपुट पार्ट्स हैं, आउटपुट पार्ट्स हैं, तो उन सब की फंक्शनिंग को कौन कंट्रोल करता है? द कंट्रोल यूनिट ऑफ द CPU। नाउ द नेक्स्ट इज अरिथमेटिक लॉजिक यूनिट। व्हाट इट डज? इट डज ऑल द अरिथमेटिक कैलकुलेशंस सच एज एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन एंड डिवीजन। अरिथमेटिक, अरिथमेटिक का मतलब ही होता है बेटा मैथमेटिक्स, और मैथमेटिक्स में हम लोग क्या करते हैं? कैलकुलेशंस करते हैं। कौन कौन सी कैलकुलेशंस करते हैं? ऐड करते हैं, सब्ट्रैक्ट करते हैं, मल्टीप्लाई करते हैं, डिवाइड करते हैं, जैसे कि 2 + 2 = 4। तो कंप्यूटर की हेल्प से हम लोग कैलकुलेशंस कर सकते हैं, तो कंप्यूटर को ये सब चीज़ें करने में कौन हेल्प करता है? CPU का ALU पार्ट, यानी कि CPU का एक पार्ट जिसका नेम है अरिथमेटिक लॉजिक यूनिट। एंड इट ऑल्सो परफॉर्म्स लॉजिकल ऑपरेशंस। अब ये लॉजिकल ऑपरेशंस क्या होते हैं? आप मैथमेटिक्स में भी करते हैं इन ऑपरेशंस को, पुट साइन करते हैं ना बेटा, ग्रेटर देन, लेस देन, यहाँ पर आप लोग क्या करते हैं? डिसीजन लेते हैं, लॉजिकली थिंक करते हैं एंड देन यू टेक डिसीजन दैट विच नंबर इज ग्रेटर और विच नंबर इज स्मॉल। हेयर लाइक हेयर 2 = 4 और 4 > 2। यू टेक हेयर द लॉजिकल डिसीजन विद द हेल्प ऑफ योर ब्रेन एंड कंप्यूटर टेक्स दिस लॉजिकल डिसीजन विद द हेल्प ऑफ अरिथमेटिक लॉजिक यूनिट ऑफ द CPU। ओके, आई होप नाउ द कंसेप्ट ऑफ CPU एंड इट्स पार्ट इज क्लियर टू यू। नाउ द नेक्स्ट इज आउटपुट डिवाइसेस। नाउ व्हाट दे डज? दे शो इन्फॉर्मेशन और डेटा एंटर्ड इन द कंप्यूटर। जो भी हम लोग कंप्यूटर में डेटा और इन्फॉर्मेशन एंटर करते हैं वो डेटा और इन्फॉर्मेशन हमें कहाँ पर नजर आती है? आउटपुट डिवाइसेस पर। द फर्स्ट आउटपुट डिवाइस इज मॉनिटर। ओके, इट इज द मोस्ट एसेंशियल आउटपुट डिवाइस। ये बहुत ही जरूरी आउटपुट डिवाइस है, बिकॉज व्हाट इट डज? इट डिस्प्लेज द वर्क डन ऑन द कंप्यूटर। आप कंप्यूटर पर जो भी वर्क करते हैं
उसको ये डिस्प्ले करता है। अगर आपके पास मॉनिटर नहीं होगा तो जो वर्क आप कंप्यूटर में कर रहे हैं आपको पता ही नहीं चलेगा। आप देखेंगे कैसे उसको कि क्या काम आप कर रहे हैं। जैसे आप लोगों ने यहाँ पर यू मेक अ ड्राइंग विद द हेल्प ऑफ माउस, तो आपको कहाँ नजर आ रही है? मॉनिटर पर। एंड हेयर यू डू टाइपिंग विद द हेल्प ऑफ कीबोर्ड, वो आपको कहाँ पर नजर आ रही है? ऑन द मॉनिटर। ठीक है बेटा, द आउटपुट डिस्प्लेड ऑन द मॉनिटर इज कॉल्ड सॉफ्ट कॉपी। जब आपको मॉनिटर पर आउटपुट मिलता है इस तरीके से, इट इज कॉल्ड सॉफ्ट कॉपी। क्लियर है बेटा? नाउ द मॉनिटर्स आर ऑफ थ्री टाइप्स। मॉनिटर्स आपके थ्री टाइप्स के होते हैं। फर्स्ट वन इज CRT मॉनिटर। दीज आर द ओल्डेस्ट। ये सबसे पुराने मॉनिटर्स होते हैं बेटा, बहुत पुराने। सबसे पहले यही मॉनिटर आए थे। दे कंज्यूम मोर इलेक्ट्रिसिटी एंड लेस एक्सपेंसिव। वो बहुत ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम करते हैं और लेस एक्सपेंसिव होते हैं। लेस एक्सपेंसिव मीन्स सस्ते होते हैं। एक्सपेंसिव मैंने कि आपको कितना एक्सपेंस करना पड़ता है, कितने पैसे आपको देने पड़ते हैं किसी चीज़ को खरीदने के लिए। ठीक है बेटा, तो दे आर लेस एक्सपेंसिव मीन्स कि आपको कम एक्सपेंस करना पड़ता है। ये सस्ते मॉनिटर्स हैं। ठीक है, नाउ द नेक्स्ट वन इज द LCD मॉनिटर। दीज मॉनिटर्स आर लाइट इन वेट एंड कंज्यूम लेस पावर और लेस इलेक्ट्रिसिटी एज कंपेयर टू CRT मॉनिटर्स। ये जो मॉनिटर है ये CRT मॉनिटर्स के कंपैरिजन में कम पावर को यूज करते हैं, कम इलेक्ट्रिसिटी को यूज करते हैं। एंड दीज आर ऑल्सो लाइट इन वेट इन कंपैरिजन ऑफ दीज CRT मॉनिटर्स। नाउ द नेक्स्ट इज LED मॉनिटर। दीज मॉनिटर्स आर जस्ट लाइक द LCD मॉनिटर्स। ये बिल्कुल देखने में LCD मॉनिटर्स की तरह ही होते हैं। दीज आर लाइट इन वेट एंड ऑल्सो कंज्यूम लेसर पावर। ये वेट में भी लाइट होते हैं और इलेक्ट्रिसिटी भी कम कंज्यूम करते हैं। ठीक है, दीज आर लेटेस्ट अमंग द थ्री टाइप्स ऑफ मॉनिटर्स। इन तीनों में दीज LED मॉनिटर्स आर द लेटेस्ट मॉनिटर्स। नाउअडे वी प्रेफर टू यूज द LED मॉनिटर्स बिकॉज ऑफ देयर हाई क्वालिटी पिक्चर डिस्प्ले। ये द डिफरेंस बिटवीन द LCD एंड द LED मॉनिटर इज बिटवीन द पिक्चर क्वालिटी। द पिक्चर क्वालिटी ऑफ LED मॉनिटर्स इज वेरी हाई देन द LCD मॉनिटर्स। जो LED मॉनिटर्स की पिक्चर क्वालिटी है वो LCD मॉनिटर्स के कंपैरिजन में बहुत हाई है। दैट्स वाई आजकल हम लोग LED मॉनिटर्स को ज़्यादा प्रेफर करते हैं इन कंपैरिजन ऑफ द LCD मॉनिटर्स। नाउ द नेक्स्ट आउटपुट डिवाइस इज प्रिंटर। What does a printer do? It prints the result on a sheet of paper. ये क्या करता है? जो भी वर्क हम कंप्यूटर में करते हैं उसको एक पेपर पर प्रिंट कर देता है। जैसे कि यू कैन सी हेयर वी टाइप्ड अ लाइन हेयर एंड विद द हेल्प ऑफ द प्रिंटर वी प्रिंटेड दिस लाइन ऑन अ शीट ऑफ पेपर। ओके, मैंने जब मॉनिटर के बारे में आपको बताया था तो आपको बताया था मैंने द आउटपुट ऑन द मॉनिटर इज नोन एज, क्या बताया था मैंने? इट इज नोन एज सॉफ्ट कॉपी। बट व्हेन वी टेक दिस आउटपुट ऑन अ शीट ऑफ पेपर विद द हेल्प ऑफ प्रिंटर इट बिकम्स अ हार्ड कॉपी। समझ आ गया बेटा? जब हम मॉनिटर में कोई वर्क करते हैं तो जो हमारा रिजल्ट होता है उसे हम कहते हैं सॉफ्ट कॉपी, और हमने प्रिंटर की हेल्प से उसको एक शीट ऑफ पेपर पर प्रिंट कर दिया, देन इट बिकम्स द हार्ड कॉपी। समझ आ गया बेटा? द रिजल्ट प्रिंटेड ऑन द पेपर इज नोन एज हार्ड कॉपी। ओके,
the printer are also of three types. Number one is dot matrix printer. It prints text by striking on the paper. ये क्या करता है बेटा, यहाँ पर एक रिबन लगा होता है, वो रिबन जो है पेपर पर स्ट्राइक करता है जिसकी हेल्प से प्रिंटिंग होती है, समझ आया बेटा। एंड इट प्रोड्यूसेस ओनली ब्लैक एंड व्हाइट आउटपुट, ये सिर्फ ब्लैक एंड व्हाइट आउटपुट प्रोड्यूस कर सकता है, कलर्ड आउटपुट को प्रोड्यूस नहीं कर सकता। आप लोगों ने देखा होगा कि शॉपिंग मॉल्स वगैरह में आप लोग जाते हैं, वहां पर आपको जो प्रिंटिंग दी जाती है वो बिल आपको प्रिंट करके दिए जाते हैं, दैट आर प्रिंटेड विद द हेल्प ऑफ डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर। नाउ द नेक्स्ट इज इंकजेट प्रिंटर। एन इंकजेट प्रिंटर प्रिंट्स द टेक्स्ट एंड ग्राफिक्स बाय स्प्रेइंग स्मॉल ड्रॉप्स ऑफ इंक ऑन द पेपर। नाउ व्हाट इज ग्राफिक्स हियर, ग्राफिक्स मीन्स हियर इमेजेस। आप लोग प्रिंटर की हेल्प से टेक्स्ट और इमेजेस दोनों को प्रिंट कर सकते हैं, ठीक है। और ये कैसे प्रिंट करता है, बाय स्प्रेइंग स्मॉल ड्रॉप्स ऑफ इंक ऑन द पेपर। इसके अंदर बेटा क्या होता है, स्मॉल इंक बॉटल्स होती हैं, उन इंक बॉटल्स की हेल्प से ये इंक को पेपर पर स्प्रे करता है और प्रिंटिंग करता है, समझ आया बेटा। इट प्रिंट्स फास्टर देन डॉट मैट्रिक्स एंड ऑल्सो गिव्स कलर्ड आउटपुट। ये डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर से फास्ट प्रिंटिंग करता है एंड इट कैन प्रोड्यूस कलर्ड एंड ब्लैक एंड व्हाइट बोथ टाइप ऑफ प्रिंटिंग। इसमें हम लोग कलर्ड प्रिंटिंग भी कर सकते हैं और ब्लैक एंड व्हाइट प्रिंटिंग भी कर सकते हैं। नाउ द नेक्स्ट इज लेजर प्रिंटर। व्हाई दीज प्रिंटर्स आर कॉल्ड लेजर प्रिंटर, बिकॉज दिस टाइप ऑफ प्रिंटर यूजेस लेजर बीम्स टू प्रिंट द आउटपुट। बेटा ये जो है प्रिंटर है, ये एक लेजर बीम को यूज करते हैं टू प्रिंट द आउटपुट, समझ आया बेटा। दीज आर द लेटेस्ट टाइप ऑफ प्रिंटर, ये सबसे जो लेजर प्रिंटर है ये सबसे लेटेस्ट टाइप के प्रिंटर हैं। एंड इट प्रिंट्स वेरी फास्ट, ये जो प्रिंटर है ये सब प्रिंटर से बहुत फास्ट प्रिंटिंग करता है एंड इट प्रोड्यूसेस ब्लैक एंड व्हाइट एज वेल एज कलर्ड आउटपुट। ये ब्लैक एंड व्हाइट और कलर्ड दोनों तरह की प्रिंटिंग कर सकता है। नाउ द नेक्स्ट आउटपुट डिवाइस इज प्लॉटर। प्लॉटर इज ऑल्सो अ टाइप ऑफ प्रिंटर। देन व्हाट्स द डिफरेंस बिटवीन अ प्लॉटर एंड अ प्रिंटर, प्रिंटर प्रिंट्स ऑन अ स्मॉल पेपर ऑफ शीट बट प्लॉटर प्रिंट्स ऑन वेरी लार्ज शीट्स। बहुत बड़ी बड़ी शीट्स पर प्रिंट करने के लिए प्लॉटर का यूज होता है। अ प्लॉटर कैन प्रिंट नॉट ओनली ऑन अ शीट ऑफ पेपर बट ऑल्सो ऑन एल्यूमिनियम कार्डबोर्ड एंड प्लास्टिक शीट्स। ये ना सिर्फ एक पेपर पर प्रिंट कर सकते हैं बल्कि एल्यूमिनियम कार्डबोर्ड और प्लास्टिक शीट्स पर भी प्रिंटिंग कर सकता है। इट यूजेस इंक पेंस मार्कर एक्सेट्रा टू क्रिएट इम्प्रेशंस। एज यू कैन सी हियर, ये प्रिंटिंग कैसे करता है, ये इंक पेन या मार्कर्स की हेल्प से शीट के ऊपर इम्प्रेशंस ड्रॉ करता है। ये इंक पेन या मार्कर्स को यूज करता है टू मेक एन इम्प्रेशन ऑन द शीट। ओके, अब बेटा आप लोगों ने बहुत बड़े बड़े मैप्स देखे होंगे, इंडिया का और वर्ल्ड का मैप देखा होगा, तो बेटा वो मैप्स किसकी हेल्प से प्रिंटिंग होते हैं, विद द हेल्प ऑफ दिस प्लॉटर प्रिंटर। प्लॉटर्स की हेल्प से हम लोग बड़ी बड़ी शीट्स के ऊपर प्रिंटिंग करते हैं। दे आर कॉमनली यूज्ड फॉर प्रिंटिंग डिजाइंस ऑफ बिल्डिंग्स हाउसेस एक्सेट्रा। आप लोग बेटा घर में रहते हैं, वहां पर एक घर का एक पर्टिकुलर डिजाइन है, यहाँ पर बेडरूम बना हुआ है, यहाँ पर किचन है, यहाँ पर आपका लिविंग रूम है, तो बेटा ये क्या है, आप आर्किटेक्ट्स इन डिजाइंस को ड्रॉ करते हैं और प्रिंट करते हैं। तो ये जो बिल्डिंग्स के बिग बिग बिल्डिंग्स होती हैं या फिर हाउसेस के, इन डिजाइंस को प्रिंट करने के लिए हम लोग प्लॉटर प्रिंटर्स का यूज करते हैं। द प्लॉटर प्रिंटर्स
ऑल्सो ऑफ टू टाइप्स. प्लॉटर प्रिंटर जो है हमारे वो दो तरह के होते हैं. नंबर वन इज ड्रम प्लॉटर एंड द नंबर टू इज फ्लैट बेड प्लॉटर. जो हमारे ड्रम प्लॉटर है दैट आर राउंड इन शेप, एक ड्रम की तरह है ना, राउंड इन शेप, दैट्स वाई दीज आर कॉल्ड द ड्रम प्लॉटर. एंड द फ्लैट बेड प्लॉटर ये बिल्कुल फ्लैट है इन शेप, दैट्स वाई दीज आर कॉल्ड द फ्लैट बेड प्लॉटर. ओके बेटा, डू यू रिमेंबर योर क्लासरूम? अपना क्लासरूम याद है आपको? एंड डू यू रिमेंबर दिस बिग स्क्रीन? क्या करते हैं आप इस पे? आपके टीचर्स आपको पढ़ाई कराते हैं इस बिग स्क्रीन पर, स्टडी कराते हैं आपको, स्मार्ट क्लास व्यूइंग करते हो आप इस बिग स्क्रीन पर? तो इस बिग स्क्रीन पर कैसे आता है फोकस? आप लोगों को पता है उस डिवाइस का नेम? आपके क्लासरूम में ऊपर वॉल के साथ, रूफ के साथ लगा हुआ है, दैट इज प्रोजेक्टर. प्रोजेक्टर इज ऑल्सो एन इनपुट डिवाइस. प्रोजेक्टर क्या करता है? प्रोजेक्टर भी हमारा एक इनपुट आउटपुट डिवाइस है. सॉरी बेटा, प्रोजेक्टर इज एन आउटपुट डिवाइस. प्रोजेक्टर भी हमारा एक आउटपुट डिवाइस है. ये क्या करता है बेटा? ये आपका जो आउटपुट है उसको मैग्नीफाई करके आपको बिग स्क्रीन पर रिजल्ट शो करता है. समझ आया बेटा? मॉनिटर स्क्रीन पर रिजल्ट आपको छोटा होकर नजर आता है, बट इफ यू वॉन्ट टू सी द रिजल्ट ऑन द बिग स्क्रीन यू कैन डू इट विद द हेल्प ऑफ अ प्रोजेक्टर. अ प्रोजेक्टर इज यूज्ड इन क्लासरूम टीचिंग, गिविंग प्रेजेंटेशंस, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग एंड मूवी थिएटर्स. प्रोजेक्टर को हम लोग कहाँ कहाँ पर यूज करते हैं बेटा? क्लासरूम्स में टीच करने के लिए यूज करते हैं, जैसे आपके टीचर्स यूज करते हैं, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में, या फिर आपको एक बहुत बड़ी मीटिंग में अपनी प्रेजेंटेशन देनी है वहां पर भी आप लोग प्रोजेक्टर को यूज कर सकते हैं, या फिर आप लोगों ने अपने पेरेंट्स के साथ मूवीज देखने के लिए गए होंगे तो वहां पर भी आपने देखा होगा कि जो मूवी है आपको बहुत बिग स्क्रीन पर नजर आती है. दैट इज पॉसिबल ओनली विद द हेल्प ऑफ प्रोजेक्टर. नाउ लेट्स डू अ वर्कशीट. हेयर इज अ वर्कशीट फॉर यू फॉर द आउटपुट डिवाइस एंड द प्रोसेसिंग डिवाइस. विच ऑफ द फॉलोइंग इज एन आउटपुट डिवाइस? लाइट पेन, माउस और मॉनिटर. विच ऑफ द फॉलोइंग डिवाइस इज यूज टू प्रिंट ऑन पेपर? मॉनिटर, प्रिंटर, माउस. हाउ मेनी टाइप्स ऑफ प्रिंटर आर देयर? टू, थ्री, फोर. बेटा यू हैव टू चूज द करेक्ट आंसर हियर. नाउ द नेक्स्ट इज फिल इन द ब्लैंक्स. द फंक्शनिंग ऑफ ऑल द पार्ट्स इज मैनेज्ड बाय द डैश इन द सीपीयू. जो कंप्यूटर के सभी पार्ट्स की जो फंक्शनिंग है सीपीयू में कौन कंट्रोल करता है, कौन मैनेज करता है सभी पार्ट्स की फंक्शनिंग को? डैश मॉनिटर्स आर द लेटेस्ट टाइप ऑफ मॉनिटर्स. कौन से मॉनिटर्स ऐसे हैं जो कि लेटेस्ट टाइप के मॉनिटर्स हैं? आउटपुट डिवाइस डिस्प्लेस आउटपुट ऑन बिग स्क्रीन. कौन सा आउटपुट डिवाइस बिग स्क्रीन पर आउटपुट डिस्प्ले करने के लिए यूज होता है? डैश इज अ प्रोसेसिंग डिवाइस. प्रोसेसिंग डिवाइस कौन सा होता है? नाउ हेयर यू हैव टू मेक अ लिस्ट ऑफ आउटपुट डिवाइसेस. यहाँ पर बेटा आपको एक सभी आउटपुट डिवाइसेस के नेम राइट करने हैं. ओके बेटा, आई होप नाउ द कंसेप्ट ऑफ द प्रोसेसिंग डिवाइस एंड द आउटपुट डिवाइसेस इज क्लियर टू यू. ओके, थैंक यू बेटा. स्टूडेंट्स, हेयर इट्स गिवन द पेजेस ऑफ योर बुक सो दैट यू कैन रीड द कंटेंट. यू कैन सी दैट इट इज सेम हेयर. It is about the output devices, printer, plotter, and the projector. Okay, thank you again, beta.